रुकिए दोस्तों, आज हम आपसे 3 जानवरों के नाम पूछेंगे। देखते हैं आप कितने जानवरों के नाम बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस जानवर को ध्यान से देखकर बताओ दोस्तों, ये कौन सा जानवर है। आपके पास है 3 सेकंड। ये था कंगारू, जिसने एक नजर में ही पहचान लिया था। सिर्फ वही लाइक करेंगे। चलिए अब इसे ध्यान से देखो और इसका नाम बताओ। ये था जेब्रा, जिसके दोनों आंसर करेक्ट थे। सिर्फ वही सब्सक्राइब का बटन दबाएंगे। चलिए अब लास्ट वाला बताइए, ये कौन सा जानवर है। इसका नाम आपको कमेंट में बताना है।